मैं इंजीनियर जनक भारद्वाज फिर एक नई प्रॉब्लम के परमानेंट सोल्यूशन के साथ दोस्तों। गाड़ी आई हमारे पास डिजायर अभी। और क्या दिक्कत है इसे बता रहे हैं आप? इसके स्टीयरिंग रैक में दिक्कत है। स्टीयरिंग रैक में दोस्तों दिक्कत है और 1 मिनट में परमानेंट सोल्यूशन दोस्तों जैसे मैंने गाड़ी को चलाया तो ऑफ रोडिंग में गाड़ी में मेरे पैरों के बाद डग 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 की नॉइस प्रोड्यूस हो रही है। तो यहाँ पे देखिए हमने डंपर को टाइट जो हमारा टाइट करने के बाद क्लॉकवाइज और स्टीयरिंग व्हील को हम क्या कर रहे हैं रोटेशन दे रहे हैं ऊपर। जहाँ पे जाम हो रहा है वहाँ रोक दिया और वहाँ से हल्का सा बैक कर दिया। और इसे कहते हैं दोस्तों स्टीयरिंग रैक की सर्विस। ये अकॉर्डिंग टू टाइम घसता जाता है और यहाँ पे ढक ढक से आवाज आनी स्टार्ट हो जाती है। डंपर भी टाइट कर रहे हैं और देखो स्टीयरिंग भी चेक कर रहे हैं कि जाम ना हो जाए। यहाँ पे जाम हो जाता है वहाँ हमने डंपर को रोक दिया। नित में जारी ये होता है दोस्तों, डंपर इसको टाइट करना है अकॉर्डिंग टू स्टीयरिंग व्हील को भी घुमा के और टाइट करने के बाद छोड़ देना है, स्टीयरिंग व्हील जाम ना हो जाए। और आपके अकॉर्डिंग टू इसकी सर्विस ही होती है, सर्विस टू सर्विस, और बिल्कुल आपके पैसे बच जाएंगे। सेटिस्फैक्ट्री वर्क, बाकी कस्टमर की जुबानी। बहुत ही सेटिस्फैक्ट्री काम हुआ है। मुझे डीलरशिप और बाहर की वर्कशॉप्स में इसको स्टीयरिंग रैक को चेंज करने के लिए कहा गया था, बट मैंने भैया की वीडियो देखी तो मतलब काफ़ी अच्छा काम हुआ, बिल्कुल भी नॉइस नहीं है। दोस्तों 10,000 का काम 100 रुपए में।